कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट चाहिए तो इस वीडियो को सेव कर लो, क्योंकि क्रिएटर्स या एडिटर्स ये तुम्हारे साथ कभी शेयर नहीं करेंगे। हाँ जी मित्रों, फॉलो करने का क्या लोगे? देखो, अगर तुम कंटेंट बनाते हो सोशल मीडिया के लिए तो वीडियो में स्वाद लाने के लिए साउंड इफेक्ट्स का तड़का बहुत जरूरी है, और ये अकेली वेबसाइट तुम्हें देती है 30,000 से ज्यादा साउंड इफेक्ट्स, वो भी फ्री में। पर शर्त ये है, अगर तुम कंटेंट सोशल मीडिया के लिए बनाते हो तभी यूज करना। कॉमर्शियल कंटेंट बनाने वालों के लिए नया वीडियो आएगा। तुम्हें गूगल पर सिंपली सर्च करना है BBC साउंड इफेक्ट्स और इस लिंक पर क्लिक कर लो। अब तुम्हें हर तरीके के साउंड इफेक्ट्स एम्बिएंट वाइज कैटेगरीज में मिल जाएंगे, जिन्हें तुम सेलेक्ट करके सुनो, डाउनलोड करो और मस्त यूज करो बिना साइन अप के। और लिंक के लिए फॉलो करके कुछ भी कमेंट कर दो, मिल जाएगा।